ये वर्ड्स ऑफ माय ऑल फैमिली। तो कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे और मस्त होंगे। तो गाइस, आज की जो वीडियो है वो बहुत ही अच्छी होने वाली है। ये हमारा जो ब्लॉग होगा ये थोड़ा फ़नी टाइप से होगा। और फ़नी टाइप से क्यों होगा? क्योंकि मैं दिखाना चाहूँगा, अभी दिखाता हूँ आपको। और मुझे आज काम भी है थोड़ा सा। काम ये है कि मैंने जो अगली वीडियो में बताया था, जो हमारे सैमसंग का जो टाइप सी 3.5 mm जैक है वो लोकल का नहीं लगता है, तो वो ओरिजिनल ही लगेगा उसमें। तो मैं मार्केट जा रहा हूँ, वहीं पे देखूँगा, अगर मिल जाता है तो ठीक है, और नहीं तो मैंने ऑनलाइन मंगा रखा है। और देखो 3 से 4 दिन में आ जाएगा मेरे पास। देखते हैं, अगर मिल जाता है तो ठीक है। और वो क्यों हंसेंगे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इसलिए चाहेंगे क्योंकि ये जो है आज हमारे साथ बिक्की होगी। और ये बिक्की क्योंकि इस पे ब्लॉग बनेगा आज, तो देखेंगे कि कितने लोग हंसते हैं हमारे ऊपर। और चलो फिर चलते हैं हाईवे पर और दिखाते हैं कितने लोग हंसते हैं। एक बात और है कि इसमें आज मैंने कोई भी माइक इंसर्ट नहीं किया है। जो हमने माइक ला रखा था वो इसमें सपोर्ट ही नहीं कर रहा है। वो जो इसका टाइप सी 3.5 mm जैक है सपोर्ट ही नहीं कर रहा, तो वो सपोर्ट क्यों करेगा? तो वही लाना है मुझे। और ये वीडियो थोड़ा गाइस, ये पता नहीं क्या हुआ यार, आज मैं ये बिक्की लेकर आया हूँ, कोई हंस ही नहीं रहा हमारे ऊपर, पता नहीं क्यों। मैंने सोचा था यार कोई हंसेगा हमारे ऊपर, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगी फिर। हाँ, कोई ना कोई तो देख रहा है हमारी तरफ, तो वो तो कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है ना। कोई लग रहा है, कोई नहीं लग रहा है। रेलवे पटरी बिछी है, इधर से ट्रेन जाती है। गाइस, ये है वारिसगंज। यहाँ पे शायद रोडों का काम चल रहा है। चलो भाई, बन जाओ, काफ़ी अच्छी बात है। यह है रानीगंज का रोड और ये सीधा गया है, वो बोर्ड पे लिखा है, पढ़ लो भाई, पढ़ लो, ठीक है। चलो चलते हैं। चलो पहले फ्री में हवा भरवाते हैं, तो चलते हैं। फ्यूल इसमें है, फ्यूल तो है इसमें। थोड़ा हवा चेक कर लेते हैं, तो चलते हैं। गाइस, मैं अब इतनी दूर आया हूँ। देखो, ये जो हमने बताया था आपको, जो इसका जो सैमसंग का टाइप सी 3.5 mm जैक है, वो मुझे 2 मार्केट में मैंने देख लिया, जो कि 2 मार्केट में मुझे नहीं मिला था। अब ये पहला जो मार्केट था वो था रानीगंज, हमारे पास में मार्केट है। और दूसरा जो मार्केट था वो था मुसाफिर खाना, वहाँ पे भी नहीं मिला। अब ये जो तीसरा मार्केट है ये होने वाला है, ये जगदीशपुर में मैंने उस दिन माइक सब कुछ लिया था। मुझे नहीं पता था कि इसमें जो कोई अलग से ही टाइप सी 5 जो 3.5 mm का जैक लगता है वो अलग से लगता है सैमसंग के ही, मुझे नहीं आइडिया था। पर अब फिर से उसी चक्कर में आना पड़ा है।
और भी काम है, अब एक ही काम तो नहीं था मेरे को, तो चलो देखते हैं पहले। तो गाइस ये एक है जो पास में ही, जो मैं आपको बताया था, पहले यहाँ पे देखते हैं मिलता है या नहीं मिलता है। चलो चलते हैं पहले। तो गाइस यहाँ पे भी नहीं मिला, चलो दूसरी दुकान पे चलते हैं। इतनी बड़ी शॉप है फिर भी। चलो देखते हैं इस पूरे मार्केट में मुझे वो चीज़ मिलेगा या जो बाकी मार्केट के साथ हुआ है वही हाल फिर होगा यहाँ पे। वैसे ऑनलाइन जो मैंने ऑर्डर कर रखा है, और चलो देखते हैं। बहुत निराशा होती है। देखो 2 दुकान दिखी है हमें, पहले वहाँ पे चलते हैं और देखते हैं मिलेगा या नहीं। यहाँ पे तो मुश्किल है, यहाँ पे मोबाइल ही मिल रही है। चलो वहाँ रिटर्न पे आएंगे तो देखेंगे। अरे चलो आगे चलें, देखते हैं। चलो चलें स्कूल बाज़ार रोड की साइड में, और वहीं पे देखते हैं, वहीं पे शायद मिले। क्रिएटर के लिए वहीं पे शायद बहुत सामान मिलते रहते हैं, तो हम वहीं चलते हैं। जहाँ पे देखते हैं यहीं भी शायद मिले। पहले भी यहाँ पे मैं यहीं से माइक लेकर गया था। गाइस यहाँ पे भी नहीं मिला, चलो आगे चले देखते हैं। यार क्या मुसीबत है, ये मोबाइल है कि क्या है, इसका कोई सामान ही नहीं मिलता। बहुत ही निराशा हाथ में लगती है भाई। चलो इस पे देखते हैं, ये हिंदुस्तान मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर।
यार गाइस ये भी सपोर्ट नहीं हो रहा है, ये वर्नी का है। और ये कौन सा है? ये भी वर्नी का? ये भी वर्नी का। अच्छा चलो इसको भी देखते हैं। नहीं चलेगा, वो भी नहीं चलेगा। क्या मुसीबत है यार, ये भी नहीं सपोर्ट कर रहा है। एस सीरीज में जितने मॉडल हैं उसमें नहीं सपोर्ट कर रहा है। हाँ 23, 22। चलो ठीक है फिर। यहाँ पे भी नहीं मिला। चलो देखो कहीं मिलता है या नहीं मिलता। ऐसे ही नहीं रहता, हाथ में लगेगी, बार बार में परेशान होता है तो इधर उधर मत करे तो। चलो चलता है। देख लो इतना बड़ा जगदीशपुर है, ये छोटा मोबाइल, इसका सामान नहीं मिल रहा लगता। क्या मुसीबत है यार। चलो आगे देखते हैं, कुछ अगर मिलता है तो ठीक है, नहीं तो फिर ऑनलाइन तो ऑर्डर कर ही रखा है, पर वो भी सपोर्ट करे ना करे कोई पता नहीं है। वो महंगा भी है थोड़ा, वो 500 का है। यहाँ पे थोड़ा मिल जाए तो अच्छी बात है, सस्ते मिलते हैं। बाकी चलो चलें, ठंड का तो मौसम है ही है। अच्छा एक चीज़ और याद आई मुझे यार, नहीं चलो ठीक है कोई बात नहीं, चलें। चलो चलें, पहले कुछ खा भी आते हैं यार, पेट में भूख लगी है हमारे। रुको यार, एक तो ये भी दिख रही है, देखो यहाँ पे मिलेगा नहीं, सैमसंग गैलेक्सी लिखा हुआ है। चलो चले देखते हैं यहाँ पे मिलता है या नहीं। यहाँ पे भी नहीं है। चलो वापस चलो, इधर से खुलेगा। पहले कुछ खा लेते हैं तो चलते हैं। यहाँ पे एग रोल बनता है। कौन सा बनवा? सिंगल डबल? सिंगल। अंडा चिकन? ओनली अंडा। कितना क्रिस्पी है देखो। खाते हैं फिर चले आगे, परेशान हो गया यार मैं। गाइस अब यहाँ पे एक दो दुकान है बड़ी बड़ी, वहीं पे चल के देख लेते हैं, बाकी हम यहाँ से निकलते हैं, बहुत देर हो गया यार। चलो चलते हैं, पहले इसको स्टिंग को ख़त्म कर दे। चले देख लो गाइस, इतनी बड़ी मार्केट है और यहाँ पे किसी भी दुकान में नहीं मिल रहा है। बताओ क्या मुसीबत है यार। चलो चलते हैं, एक इधर साइड में चलते हैं, देखें मिलता है नहीं। तो गाइस पूरा मार्केट घूम लिया, 3 मार्केट घूमा मैंने, जो कि फेमस है। ऐसी बात नहीं कि फेमस नहीं है। एक रानीगंज है और एक मुसाफिर खाना है, और जो तीसरा था वो है जगदीशपुर। पूरा जगदीशपुर घूम लिया, कहीं पर भी नहीं मिला। एक बड़ी बड़ी दुकानें थी, बड़ी बड़ी स्टोर्स है, सब पे विजिट किया हमने, पर कहीं पर भी नहीं मिला। अब जो हमने ऑनलाइन पे ऑर्डर पे लगा रखा है वो फाइनली देखो 1-2 रोज में आ जाएगा तो देखेंगे वो सपोर्ट करता है या नहीं करता है। वो तो थोड़ा महंगा है, शायद उम्मीद है उससे सपोर्ट करे। और मेहनत तो की हमने, बहुत दुकानों को देखा भी, वहाँ पे नहीं मिला। और मैंने सोचा था कि ये इस पर जो हम बिक्की, जो हमारी TVS की बिक्की है,
इसको लेकर जाएंगे तो थोड़ा रिएक्शन मिलेगा, बट कोई रिएक्शन नहीं मिला मुझे। कुछ लोग देख रहे थे पर उस समय पे जो हमारा मोबाइल का कैमरा था वो ओपन ही नहीं था, जो मैंने कैप्चर नहीं कर पाया। देखो कितना बादल हो रखा है। चलो फिर ठीक है, वीडियो को ख़त्म करते हैं। मेरी वीडियो पता नहीं मुझसे लंबी होती जाती रहती है, क्या करूं मैं। आप लोग मुझे कुछ टिप दो जो कि मैं थोड़ी छोटी वीडियो बनाऊं। मुझे आइडिया नहीं है, अभी इतना कोशिश करता हूं मैं छोटी बनाने की, बट नहीं हो पाता। जितनी भी वीडियो है मेरी 10 मिनट या कोई वीडियो होगी जो 4-5 मिनट की होगी, बाकी तो 10 मिनट के ऊपर ही है। चलो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए टाटा बाय बाय।